एक हरे भरे जंगल में एक मीठा बोलने वाला तोता रहता था। वह रोज सबको अच्छे शब्द सिखाता। उसी जंगल में एक चालाक कौवा भी रहता था जो अक्सर दूसरों की नकल करके मजाक करता। एक दिन दोनों की दोस्ती हो गई। तोते ने कौवा को सिखाया कि अच्छे बोल से सबका दिल जीता जा सकता है। कौवा ने कोशिश की और धीरे धीरे उसके व्यवहार में बदलाव आ गया। अब वह भी मीठे शब्द बोलने लगा। जंगल के सभी जानवर दोनों की तारीफ करने लगे। इस तरह तोते की सीख से कौवा भी समझदार बन गया।